दोस्तों क्या होगा अगर हम इस बाइक को रोड रोलर के नीचे जो है डाल देंगे, तब इस बाइक का क्या हालत होगा। सो गाइस यही एक्सपेरिमेंट क्या है क्रेजी XYZ यानी हमारे अमित भाई ने। सो गाइस चलिए देखते हैं। सब्सक्राइब करो पहले, जल्दी करो। मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर भी शुरू करो। दबा दिया, घंटी भी दबा देना। सो गाइस यार आप लोग देख सकते हो, आप लोगों का रिजल्ट सामने आ गया है और बाइक का हालत आप लोग देख सकते हो। बाइक चटनी बन गया है रोड रोलर के नीचे जाके। और एक्सपेरिमेंट आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके बताना मुझे जरूर से। सो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद जय भारत।